Hi, subscribe my channel Focus Circus. कमाहा से फिरोजपुर रोड तक सदरन लूप 1 जबकि फिरोजपुर रोड से रायविंड तक सदरन लूप 2 मजमूई तौर पर 22.4 किलोमीटर तवील है। रिंग रोड पर 13 माह कबल काम शुरू किया गया। रिंग रोड पर 6 इंटरचेंजेस, 14 व्हीकलर सबवे, 3 पेडेस्ट्रियन ब्रिज शामिल हैं, जबकि 11 बड़े ब्रिज और 14 छोटे ब्रिज शामिल हैं। रिंग रोड सदरन लूप पर मजबूत ड्रेनेज सिस्टम भी बनाया गया है, जबकि ऑटोमेटेड टोल सिस्टम भी नस्ब किया जा रहा है। सदरन लूप पर फिनिशिंग का काम तेजी से जारी है और वज़ीर आला रवा माह 22 दिसंबर को लेक सिटी और फिजाइया के संगम पर इफ्तिताही तख्ती की नकाब कुशाई करेंगे। कमिश्नर लाहौर अब्दुल्ला खान सुंबल ने रिंग रोड सदरन लूप के इफ्तिताह से कबल दौरा भी किया। कमाहा से अड्डा प्लाट तक मुकम्मल रिंग रोड का जायजा लिया गया। कमिश्नर अब्दुल्ला खान सुंबल ने कहा है कि 22 दिसंबर को वज़ीर आला पंजाब रिंग रोड का इफ्तिताह कर रहे हैं। 22 तारीख को जो हमें डेट दी गई है इनाग्रेशन की, वो हतमी ही रहेगी इंशाल्लाह, और उस दिन इनाग्रेशन हो जाएगी। कमिश्नर लाहौर का कहना है कि मंसूबा मुश्किल और एक मेगा कंस्ट्रक्शन का हामिल था, जिस पर दिन रात मेहनत करने पर पूरी टीम तारीफ की मुस्तहिक है। अपनी टीम का बेहद मशहूर, उन्होंने जितनी दिन रात मेहनत की है। यहाँ इलियास शाह साहब और वो नजम वहीद साहब, मैडम तहरीम, ये सब मौजूद हैं। बाकी सारी टीम, ख्वाजा सोहेल, हमारे फॉर्मर चीफ इंजीनियर, सारी टीम ने बड़ी मेहनत की। रिंग रोड को कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक 22 दिसंबर को ही मुकम्मल किया जा रहा है, जबकि रिंग रोड पर मसनूई जंगल, ऑक्सीजन पॉकेट, ऑटोमेशन टोल कलेक्शन जैसे अहम फीचर्स शामिल किए गए हैं। रिंग रोड SL1